सैलाबी रेला सिंध में तबाही मचाने लगा। पानी के बहाव को मैनेज करने के लिए सिंध में कितने बैराज हैं? कौन सा बैराज कितने पानी को गुजारने की सलाहियत रखता है? निचले, दरमियाने और ऊंचे दर्जे के सैलाब से क्या मुराद है और ये पानी की कितनी मिकदार पर तय किया जाता है? तमाम तर तफसीलात जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट। सूबे पंजाब में तबाही मचाने के बाद सैलाबी रेला सिंध में दाखिल हो गया है। दरियाए सिंध कोट मिठन के मकाम पर सिंध की हुदूद में दाखिल होता है। सिंध की हुदूद में कुल 3 बैराज हैं, जिसमें से पहला बैराज गुड्डू के मकाम पर 1962 में तामीर किया गया है। दूसरा सखर बैराज और तीसरा बैराज कोटरी बैराज है। गुड्डू बैराज पर 12 लाख क्यूसेक पानी, जबकि सखर बैराज 9 लाख क्यूसेक के सैलाब को गुजारने की सलाहियत रखता है। सखर बैराज ब्रिटिश राज के दौरान 1932 में तामीर किया गया। इसे दुनिया में अपनी नौयत का सबसे बड़ा आबपाशी का नेटवर्क समझा जाता है, जो तकरीबन पूरे सूबे सिंध को सैराब करता है। इन दोनों बैराजों पर 2 लाख क्यूसेक निचले दर्जे, 3.5 लाख क्यूसेक दरमियाने दर्जे, 5 लाख क्यूसेक ऊंचे और 7 लाख क्यूसेक इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब कहते हैं। जबकि पानी की मकदार 9 लाख क्यूसेक तक चली जाए तो यह सुपर फ्लड कहलाता है। दरियाए सिंध पर तीसरा और आखिरी कोटरी बैराज है, जो 1955 में तामीर किया गया। इसकी पानी गुजारने की कुल सलाहियत 8.5 लाख क्यूसेक है। कोटरी बैराज पर भी 2 लाख क्यूसेक का रेला निचले दर्जे और 3 लाख क्यूसेक दरमियाने दर्जे का सैलाब कहलाता है, मगर मजमूई गुंजाइश कदरे कम होने की वजह से 4.5 लाख क्यूसेक का रेला ऊंचे, 6.5 लाख क्यूसेक का रेला इंतहाई ऊंचे और 8 लाख क्यूसेक का रेला सुपर फ्लड कहलाता है। गुड्डू, कोटरी और सखर बैराज पर अगर सैलाबी पानी की मकदार गुंजाइश से ज़्यादा बढ़ जाए तो बैराज से कबल बंद को तोड़ा जाता है, ताकि पानी का दबाव अतराफ में फैल जाने के बाइस कम हो जाए और पानी बैराज को नुकसान पहुंचाए बगैर बआसानी गुजर जाए।